हेलो दोस्तों, कैसे हम सभी। तो यार स्वागत है आपका एक बार फिर से अपने चैनल टूरिस्टिक इंडियन में। ये मैं अपने लाइफ की फ़र्स्ट ही चेकिंग करने जा रहा हूँ। देखते हैं हमारा एक्सपीरियंस कैसा रहता है और कहाँ तक हम पहुँच पाते हैं। ये सब कुछ दिखाते हैं अपने आपको इस वीडियो में। आज हम पानीपत से सरहद की साइड जा रहे हैं, तो देखते हैं आज के दिन हम कितना कंप्लीट कर पाते हैं, कितने टास्क कंप्लीट कर पाते हैं। तो यार लगभग 11 बज गए अभी, तो मैं नीलोखेड़ी पहुँचने वाला हूँ। लगभग थोड़ा सा ही रह गया नीलोखेड़ी। और ये देख सुंदर मिल रहा है। अभी वेट कर रहा हूँ मैं नेक्स्ट लिफ्ट के लिए। 3-4 बार रास्ते में लिफ्ट मिली, जिसके ज़रिए मैं नीलोखेड़ी तक पहुँचेगा। अब फिर से वेट करता हूँ और देखते हैं नेक्स्ट लिफ्ट कितने टाइम बाद मिलती है। और हम कुरुक्षेत्र पहुँच चुके हैं। अभी मैं दिखा देता हूँ आपको। कुरुक्षेत्र क्रॉस कर चुके हम, तो उम्मीद है लगभग 3-4 बजे तक सरहद होंगे। उम्मीद है, कुछ कंफर्म नहीं है। अभी भी हम संदीप भाई साहब के साथ जनाब करनाल से हैं। शाहबाद मारकंडा से थोड़ी आगे आए हैं। संदीप भैया ने मुझे यहाँ तक छोड़ा, तो इसके आगे फिर से एक बार से वेट करते हैं गाड़ी की। देखते हैं नेक्स्ट गाड़ी कितने टाइम बाद और कहाँ तक के लिए मिलती है। वेट करते हैं हम। 1 hour later. The next day. Thousand years later. यार लिफ्ट मिली है मुझे, भैया रुके हैं। देखो कहाँ तक जाओगे भैया? कहाँ तक जाओगे? मैं अम्बाला से आगे जाऊँगा। अम्बाला को छोड़ दोगे? धन्यवाद भैया। क्या नाम है भैया आपका? तो यार हिमांशु भैया ने हमें लिफ्ट दी है अम्बाला तक। तो गाइस मिलते हैं आपसे आगे, अम्बाला पहुंच के बात करते हैं आपसे। तो यार अभी आपने देखा था हिमांशु भाई ने मुझे लिफ्ट दी थी, जो कि यार दिल्ली से चंडीगढ़ जा रहे थे। पर हिमांशु भाई ये पीछे वाले रोड से चंडीगढ़ साइड निकल गए और मुझे जाना है सरहद साइड। तो हिमांशु भाई और मेरा साथ यहीं तक था, तो बाय बाय कर दिया हिमांशु भाई को। चंडीगढ़ जा रहे हैं हिमांशु भाई। चलो फिर से एक बार लिफ्ट का इंतज़ार करते, वेट करते हैं। तो यार अभी पहुंचा हूँ राजपुरा। ये हाईवे है, इधर आगे पुल से मुझे हाईवे पकड़ना है, फिर वहाँ से स्टार्ट करेंगे। भैया ने मुझे यहाँ छोड़ दिया था, और पीछे चौक देख रहे होगे आप शायद। हाँ वो चौक, ये वाला चौक। इस चौक पे भैया ने मुझे छोड़ दिया था। फिर भैया उस साइड को निकल गए और मैं इस साइड को आ गया। अब आगे पुल के ऊपर जाते हैं, फिर स्टार्ट करते हैं। देखते हैं अब और आगे कितना टाइम लगता है। उम्मीद है लगभग ज़्यादा नहीं है, लगभग 20 से 25 किलोमीटर और आगे जाना मुझे। चलिए देखते हैं। अभी तक मैंने 140 के नियर अबाउट, सॉरी 130 या 140 के नियर अबाउट ऊंचाई कर लिया। मिलते हैं हमसे आगे।
अब मेरे पीछे फाइनली पहुंच चुके हैं सरहंद, ये गुरुद्वारा फतेहगढ़ साहब। तो चलिए अभी अंदर लेके चलते हैं, जो कुछ पता लगता है आपको बताते हैं गुरुद्वारे के बारे में। ये वो प्लेस है जहाँ बाबा जोरावर सिंह जी को, जिनकी आयु थी 9 वर्ष, और बाबा फतेह सिंह जी को, जिनकी आयु थी 7 वर्ष, उन दोनों को दीवार में चिन्ह दिया गया था, जिस जगह पर ये पालकी साहब स्थापित है, जिस जगह पर ये गुरुद्वारा बना है। यार अभी हमने गुरुद्वारे में दर्शन किए और जाना कि गुरुद्वारा फतेहगढ़ साहब में जो साहिबजादे थे फतेह सिंह जी और जोरावर सिंह जी, उनको दीवार में चिन्ह दिया गया था। और ये वो प्लेस है जिस प्लेस पे दीवार में चिन्ह दिया गया था, उसी प्लेस पे गुरुद्वारा फतेहगढ़ साहब बनाया गया है। और मेरे पीछे आप देख लो यार, ये गुरुद्वारा ठंडा बुर्ज, मतलब कि उस टाइम में जो 4 साहिबजादे थे, उनकी दादी माता गुजरी जी को, जो 4 साहिबजादों की दादी थी, और गुरु गोविंद सिंह जी जो कि सिखों के 10वें गुरु थे, उनकी माता जी थे, उनको सर्दी के टाइम में इस जगह पे रखा गया था, जो कि मतलब कि उस टाइम की सबसे ठंडी जगह मानी जाती है, जिसका नाम है ठंडा बुर्ज। तो ये कुछ नॉलेज मिली हमें गुरुद्वारा फतेहगढ़ साहब आगे। तो अब यहाँ से चलते हैं आगे की साइड। यार अभी आपने देखा, अभी हमने लंगर छका। ये वो लंगर था जो गुरु नानक देव जी ने कई 500 साल पहले जो 20 रुपये से स्टार्ट किया था, और उनके इतनी कृपा रही है कि ये उस टाइम का चला हुआ लंगर आज तक चल रहा है, और ये चलता ही रहेगा। अब चलते हैं हम आगे। यार दर्शन कर लिए गुरुद्वारे साहब के, और लंगर छक लिया, बैग ले लिया अपना क्लॉक रूम से, शूज़ डाल लिए, और अब चलते हैं नेक्स्ट किसी प्लेस पे, या फिर अपने होस्ट से बात करते हैं, पूछते हैं उनसे कहाँ पर मिलना उनसे, या तो चलो अभी नेक्स्ट प्लेस पे चलते हैं। एक और गुरुद्वारा यहाँ पे हमारा दर्शन करते हैं, फिर चलते हैं अपने होस्ट के पास। भाई अभी हमने दर्शन किए हैं गुरुद्वारा ज्योति स्वरूप साहिब, जहाँ पे दोनों साहिबजादों का संस्कार हुआ था, साहिबजादा जोरावर सिंह जी और साहिबजादा फतेह सिंह जी का। इस जगह पे उनका संस्कार हुआ था। यहाँ पे गुरुद्वारा बना हुआ है, गुरुद्वारा ज्योति स्वरूप साहिब। अभी हमने दर्शन किए, प्रसाद छका। अब चलते हैं अपने होस्ट के पास, और फिर वहाँ चल के उनके पास पहुँच के आपसे बात करते हैं, मिलवाते हैं आपको भी उनसे। यार ये हैं हरदेव भाई, देख सकते हो आप, जो मेरे काउंसलर पर होस्ट है। क्या हाल है जी? सपोर्ट करो जी मेरे भरा नूं, नवा चैनल चलाया जी इन्होंने, थोड़ी सपोर्ट की बहुत लोड़ है। मैं भाई का थोड़ा सा घर का टूर दे देता हूँ। देख सकते हो आप यार, काफ़ी अच्छा घर है, काफ़ी अच्छा लगा मुझे। नेचर भी काफ़ी अच्छा लगा भाई के ब्रदर का, जो रेस्ट कर रहे हैं अभी। तो अभी ज़्यादा बात नहीं करते, ब्रेकफास्ट करने जा रहे हैं हम। उसके बाद मैं मोरिंडा की साइड निकल जाऊँगा, और भाई घर पे रुक जाएंगे। तो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें,
और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को प्रेस कर लें ताकि आने वाली अपडेट आपको मिलती रहे।